तो गाइस फाइनली हम स्पोर्ट्स कार को पहाड़ पे लेके आ चुके हैं, कहीं भी नहीं लगी, मतलब पास हो गई है, रोड भी पास हो गई, मतलब ऐसी रोड में चल सकती है। देखो नॉर्मल सी रोड है, मतलब हम साइड में खड़ी कर रखे, देखो ऑफ रोडिंग नहीं कर सकते, ऑफ रोडिंग वगैरह नहीं कर सकते, बट इजीली आप जा सकते हो। बस अगर ये खुलने वाली होती है ना तब मजा आता। अभी लगने वाली है बिल्कुल, ये देखो लगने वाली है, 2 उंगली की जगह है, देखो बस 2 उंगली जगह। बैक कर लेना, आगे मत करना। अरे यार एक और गाड़ी आगे से नथिंग यार। गाइस अब मुझे कंफ्यूजन हो रहा है कि मुझे स्पोर्ट्स कार लेनी चाहिए या फिर ऊंची कोई गाड़ी ले लूं। ये जब इसको पार्क करना है तो इसको ऊपर चढ़ाना पड़ेगा, यहाँ से देखना पड़ेगा भाई, इधर लग सकती है। आ गई इजीली आ गई। गाइस मैं तो बहुत डर रहा था, लेकिन वो भी ले आए। मैं तो नहीं लेके आता भाई।